आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं कोडी फ्रेश डीएक्स सिरप के बारे में। इसका उपयोग किया जाता है सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए। तो इसको स्मार्ट लेबोरेटरी द्वारा बनाया जाता है। 100 ml का इसका बॉटल आता है जिसकी कॉस्ट रहती है 100 रुपीज़। तो कोडी फ्रेश डीएक्स सिरप किन प्रॉब्लम में आपको डॉक्टर प्रेस्क्राइब करेंगे या करे होंगे? जब आप इसका उपयोग करेंगे तो आपको क्या फ़ायदे और क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को आ सकते हैं? कितने समय तक उपयोग करना चाहिए? किन प्रॉब्लम में उपयोग करना चाहिए? तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें। इसका उपयोग तभी करना है जब आपको सूखी खाँसी है, जिसके अंदर आप कुछ खाँसते हैं तो निकलता नहीं है, लेकिन बार-बार आपको करके खाँसी आती है। और जब आप इस खाँसते हैं और आपकी नाकें बहती है, नाक से पतला पानी बहता है, आपको आँख से पानी बहता है और आपको छींक बार-बार आती है, तब इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इस तरह के प्रॉब्लम में, एलर्जिक कंडीशन में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। जब एलर्जिक कंडीशन, आपको नाक बह रही है, आँखों से पानी आ रहा है, इरिटेशन हो रहा है, आपके गले में थोड़ा खिचखिचाहट है, तब इसका उपयोग कर सकते हैं। और इसके अंदर जो मॉलिक्यूल है, जैसे फेनाइलफ्रेन और क्लोरोफेनेरामिलेट और डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड है, तो तीनों मिलके बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बनाते हैं। ये एंटीहिस्टामिन है और ये साथ में कफ सेंटर पे वर्क करता है, जहाँ से आपको खाँसने की इच्छा होती है, उसी पे वर्क करता है ताकि आपको खाँसी ना आए। और इसके अंदर जो मॉलिक्यूल ऐड किए गए हैं बहुत ही अच्छा काम करते हैं। और इसके अंदर जैसे कि फेनाइलफ्रेन है, वो डिकंजेस्टेंट है। ये क्या करता है, आपके जो ब्लड वेसल्स स्मॉल्स रहते हैं उससे थोड़ा-सा नैरो करता है ताकि आपका कंजेशन है वह अच्छे से निकल जाए बाहर। तो इस तरह से इसके मॉलिक्यूल वर्क करते हैं। अगर आपको इसको लेना है, आपको अगर इसका बेनिफिट्स लेना है तो एक बार डॉक्टर से ज़रूर इसके बारे में डिस्कस करें। अगर आप खुद से लेते हैं, शायद आप कहीं डोज़ अगर कम ज़्यादा लेते हैं, अगर डोज़ ज़्यादा हुआ तो आपको कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को आ सकते हैं। जैसे कि आपको नौसिया हो सकती है, उल्टी होने की क्षमता आ सकती है और उल्टी हो सकती है। और आपको जो खाना खाने की इच्छा है वह कम हो सकती है, सर दर्द हो सकता है और आपको नींद भी थोड़ा आ सकती है। तो इसका उपयोग करना है तो ज़रूर डॉक्टर से डिस्कस करें। इसका आप अगर एडल्ट है तो 5 ml ट्वाइस कर सकते हैं। अगर आप बच्चों को देते हैं जिसका वज़न लगभग 15 किलो के लगभग है, उसे 2.5 ml तक ट्वाइस डेली दे सकते हैं। अगर उससे छोटे को देना है तो ज़रूर डॉक्टर से डिस्कस करें। ये मिनिमम 7 डेज़ के लिए दिया जाता है। अगर आपका सिम्पटम खत्म हो जाता है जैसे 2 या 3 दिन में, तो आप इसे बंद कर सकते हैं। तो जिस तरह से डॉक्टर आपके इन्फेक्शन को देख के, आपके कफ को देख के आपको एडवाइस करता है डोज़ एंड ड्यूरेशन आप उसे ज़रूर फॉलो करें। अगर वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो एक लाइक कर दें और फ्यूचर में आप ऐसे ही मेडिसिन से जुड़ी जानकारी से अगर अपने आप को अपडेटेड रखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।